नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल क्रेजी इंडिया पर आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर आया हूँ, फेफड़ों की सफाई और खांसी को भगाने के विषय में। घर बैठे फेफड़ों की सफाई करने और खांसी को भगाने का अचूक नुस्खा, नेचुरल रेसिपी फॉर लंग हेल्थ एंड क्योर लंग प्रॉब्लम्स। दोस्तों, फेफड़े लंग्स हमें सांस लेने में मदद करते हैं। इनका हमारे शरीर में बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है, क्योंकि इनके द्वारा हमारे शरीर के हर हिस्से को ऑक्सीजन की आपूर्ति होती है। अब आप यह तो जान ही गए होंगे कि यदि हमारे फेफड़े लंग्स सही तरीके से काम न करें तो हमें बहुत सारी हेल्थ प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, जिनके हमें गंभीर परिणाम भुगतने पड़ते हैं और जिनमें मुख्य हैं हृदयघात और सांस का रोग। इसलिए फेफड़ों लंग्स का स्वास्थ्य हमारे लिए बहुत ही अधिक महत्व रखता है। इसलिए हमें इनको सभी प्रकार की बीमारियों से मुक्त रखना चाहिए, ताकि हम सभी प्रकार की बीमारियों से बच सकें। दोस्तों, आज हम क्रेजी इंडिया की तरफ से आपको एक ऐसा अचूक नुस्खा बताएंगे जिसका प्रयोग करके आपके फेफड़े लंग्स बिल्कुल स्वस्थ हो जाएंगे। इस औषधि के सेवन के बाद आपके फेफड़े इस तरह से काम करेंगे जैसे बिल्कुल ही नए हों और सभी बीमारियों से मुक्त हों। दोस्तों, इस औषधि की सबसे मुख्य बात यह है कि इसको किसी भी उम्र का व्यक्ति ले सकता है, चाहे वह कोई बच्चा हो या बूढ़ा हो या कोई जवान। कोई एज लिमिट नहीं है और इसके नतीजे भी आपको सिर्फ 2 दिन में मिलने शुरू हो जाएंगे। 2 दिन में आपको इसका असर दिखना शुरू हो जाएगा। यह न सिर्फ फेफड़ों के लिए रामबाण की तरह काम करता है, बल्कि यह नुस्खा आपकी खांसी की समस्या का भी जड़ से सफाया कर देता है। उसमें भी एक रामबाण की तरह काम करता है यह ड्रिंक। तो दोस्तों, आइए जानते हैं इस अचूक नुस्खे को बनाने के लिए सामग्री। 4 चम्मच शहद, आधा किलो गाजर और पानी। औषधि को तैयार करने की विधि। इस औषधि को तैयार करना बिल्कुल ही आसान है दोस्तों। आपको करना बस इतना है कि सबसे पहले गाजर को लेकर अच्छी तरह से साफ कर लें और आप कोई बर्तन लें और उसमें गाजर को काट कर डाल दें और थोड़ा सा पानी डालकर आग पर पकने के लिए रख दें और धीमी आग पर इसको पकाएं। जब गाजर पक जाए तो उसको आग से उतार कर उस पानी से गाजर को बाहर निकाल लें या अलग कर दें। और दोस्तों, उस जो आपने पानी में गाजर को पकाई थी उस पानी को भी संभाल कर रखना है, उसको फेंकना नहीं है, क्योंकि यह इस औषधि में आगे काम आएगा। आप कोई ब्लेंडर लें और पकाई हुई गाजरों को जो अपने पानी से बाहर निकाले उनको ब्लेंडर में डालकर ब्लेंड कर लें, उनका मिश्रण तैयार कर लें। अब आपको जो गाजरों का मिश्रण तैयार हुआ है उस मिश्रण में शहद और जिस पानी में आपने गाजर पकाई थी उस पानी को मिला दें। उस पानी को डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर लें। दोस्तों, यह जो मिश्रण तैयार हुआ है यह है आपकी औषधि, आपके फेफड़ों की सफाई करने के लिए और आपकी खांसी को दूर भगाने के लिए। दोस्तों, आप इस औषधि को फ्रिज में स्टोर करके रखें। अब बात करते हैं इसके सेवन की विधि। आपको इस मिश्रण का सेवन रोजाना दिन में 4 चम्मच की मात्रा में करना है और कुछ दिन के सेवन से आपको खुद फर्क दिखेगा। यह दोस्तों बहुत ही चमत्कारी मिश्रण है, बहुत ही चमत्कारी औषधि है जो आपके फेफड़ों की सफाई कर देगी और खांसी का नामो निशान मिटा देगी। दोस्तों, आप इस औषधि का सेवन करके आप सफाई कर सकते हैं। तो आप इस जानकारी को समाज हित में अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे सभी मेरे भाई इस जानकारी को जानकर अपने लिए फ़ायदा उठा सकें। तो यह थी दोस्तों हमारी वीडियो, घर बैठे फेफड़ों की सफाई करने और खांसी को भगाने का अचूक नुस्खा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे YouTube चैनल
क्रेजी इंडिया को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।